ਕੁੱਤੇ ਆਏ ਨੇ ਓਏ ਹਾਂ तो कहना कथी कहते भेजी भाई आज तो दुकान क्या खुली है तुम्हारी दुकान कौन खुली थी बट्टी विच बुर गई है बट्टी बुर गई तो हो गया रोड गड्ढे लुढ़े आते नहीं हो उदे पानी सही है असल मैंने जो रोड ना तो पता नहीं रोड है कि नहीं अल्लाह अल्लाह करके रोड बनना पे आई हूँ तो ना छाई कोनी रोड बंद तो जाओ कम स्लिपिंग कर रही